दोस्तों मैं आपका दोस्त वापस इस जंगल में पहुंच चुका हूं जो राजस्थान और एमपी के बॉर्डर में बीच में पड़ता है। पहले वीडियो डाल रखा मैंने इस चैनल पे। फिर उसी लोकेशन में मैं आज रात को पहुंच चुका हूं। आप बोले रात को लोकेशन पे जा एक बार जा, तो मैं इस लोकेशन पे आज वीडियो बनाने के लिए आया दोस्तों। तो आज ये पूरी लोकेशन आपको अंदर में कुछ नहीं दिखा है, हमारे पास कैमरा नहीं आ रही है, गरीब का चैनल है। तो हम पूरी आपको जो जहाँ पे एक्टिविटी जनाएगा और फिर हम वीडियो बना के दिखाएंगे दोस्तों। तो एक बार हमारे साथ वीडियो आए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। जय हिंद जय लाइफ। दोस्तों ये लोकेशन है हमारी जो उस दिन में हम वीडियो बनाए थे। ये पेड़ है, बड़ा वाला पेड़, ये हमारा लोकेशन में दिख रहा है। उस पेड़ है, ये बड़ा वाला पेड़ था उस लोकेशन में। हम आगे की तरफ जाएंगे। ये रात के टाइम में वीडियो बनाने के जा रहे हैं दोस्तों और आगे जा रहे हैं दोस्तों। आप वीडियो के साथ बने रहे दोस्तों। जय हिंद जय भारत। जंगल में पहुंच चुका हूँ। अभी आपको दिख रहा होगा ये पेड़ है, ये मेरे जाने का मेन रास्ता है, ये जंगल का रास्ता। इसके अंदर अभी जाऊंगा मैं रात को। तो आप दिख रहा होगा, देखो ये जो अभी दिख रहा होगा आपको, बहुत खतरा है इधर अंदर जाने का। मैं भी डर रहा हूँ दोस्तों, मेरे लाल कैमरा में वो भी डर रहे हैं क्योंकि हम पहली बार ये जंगल में आए हैं। राजस्थान और एमपी के बीच में पड़ता है और यहाँ पे आवाज़ है, आवाज़ है इसकी आवाज़। इसके अंदर अभी मेरे को कुछ आवाज़ इस बीच सुनाई दी इस जंगल के अंदर। तो दोस्तों लोग बोलते हैं यहाँ पर कुछ पहले साल कुछ घटना हुई थी, तो वो घटना के बारे में वीडियो बनाने आया हूँ। आवाज़ आ रही है, आवाज़ आ रही है। तो आगे चले, आगे चले अंदर। मेरे को अभी यहाँ पर किसी जगह गई साइड किसकी हुआ थी, ये रास्ता है जहाँ मैं यहाँ से और इस आगे नहीं जा सकता मैं क्योंकि बहुत टाइम हो चुका है। रात के भी कम से कम बज रही होगी, कम से कम 11-12 बज रही हुई। हम यहाँ से हम 11 बजे आए थे, तो 1 घंटा हमारा हो गया यहाँ पर आए हैं। हाँ, तो आपको 1 घंटा हो गया, 1 घंटा हो गया, 1 घंटा हो गया। 11 बजे हुआ आए थे, 11 बजे आए थे, 11:10 भी हो रहा है। तो ये लोकेशन अभी खतरा है, तो हम उधर की साइड की बताते हैं आपको। नेट नहीं आता। हाँ, साइड की लोकेशन दोस्तों बहुत ही जानकारी। देखो आप ही देख सकते हैं, ये देखो ये कांटे वाली है, ये लगी है, देखो ये कांटा है, ये इसके अंदर निकल गए। बहुत खतरा है दोस्तों, बहुत खतरा है। इसमें गाड़ी निकाल रहे हैं, कांटा दोस्तों। दोस्तों ये शेर का पग मंडा हुआ है, देखो साइड में आपको ही दिख रहा होगा। ये शेर का पग है दोस्तों, ये जंगल में। और ये देखो पूरी राड़ी है, यहाँ पर जंगल है पूरा, आपको दिखने रहा लाइट, पूरा जंगल है। और ये देखो ये जंगल का रास्ता है पूरा दोस्तों, आपको दिखने होगा, पूरा जंगल है। हमारे पास कैमरा असली नहीं आ रही, इसलिए जो ये आपको बता रहे और आगे वीडियो हम बने रहे साथ में। मैं आपको अभी दिख रहा होगा आपको ये घूम रहे। अभी यहाँ मैं लास्ट बॉर्डर पर पहुँच चुका हूँ दोस्तों। मेरे को यहाँ पर उस जगह भी मैं गया था, तो वहाँ पे कुछ मेरे को गड़बड़ सुनाई दी। अभी मैं इस जंगल में आ गया, साइड के जंगल में। राजस्थान और एमपी के बॉर्डर में पड़ता है। अभी मैं एमपी के जंगल में हूँ फिलहाल। तो यहाँ पर भी आए तो मेरे को कुछ आवाज़ सुनाई दे रही। आवाज़ आ रही, आवाज़ आ रही, छोटी छोटी आवाज़ आ रही, कुछ ऐसी रोने की आवाज़ आ रही जैसे कोई चुट कर रहा है आदमी। उसकी आवाज़ मेरे को अभी भी सुनाई दे रही कैमरा में। ये दोस्तों अगला वीडियो भी मैं आपको सुनाता हूँ, कैमरे के साथ बने रहे दोस्तों। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर ले यार, प्लीज़ यार, हाथ जोड़ के निवेदन है यार। और अगला वीडियो मैं जरूर बता दूँ आपको, प्लीज़ एक बार इधर आवाज़ है इसकी। दोस्तों यार इधर की कुछ जानवरों की आवाज़ सुनाई मेरे को, इसलिए मैं इधर आया।
बिल्कुल जानवर की है और कोई हो गया छोटा मोटा जानवर होगा बाहर निकलो दोस्तों। ये खतरा है यार, यहाँ पर एक जानवर की आवाज़ सुनाई दीजिए दोस्तों। अगला वीडियो आपको आगे सुनाता हूँ। आइए एक चलिए तेरे को आवाज़ सुनाई दी। हाँ यहाँ से निकल है देखा दोस्तों मेरे को यहाँ पर हलचल सुनाई दी दोस्तों। हाथ जोड़ इस जंगल में वीडियो बनाने में नहीं आया था। मेरा हाथ जोड़ में किसी भी अगर कोई एक्टिविटी हो मैं उससे हाथ जोड़ना चाहता हूँ। मेरे बाप मैं यहाँ वीडियो बनाने नहीं आया था, हाथ जोड़ से निवेदन है मैं कभी नहीं आऊँगा इस जंगल में। पहली बार मैं वीडियो बनाने आया था। मेरे को इतना परेशान हुआ है जंगल में, कुछ मेरे को लफड़ा हो रहा है यहाँ पर। अभी हम कैमरा बंद कर यहाँ पर जाने वाले थे और थोड़ी लोकेशन आपको दिख रही तो बीस यार दोस्तों को बता दूँ मैं फिर जाने वाले। तो यहाँ पर इटविटी था थोड़ा कैमरा चलाया, हाथ जोड़ से ज़्यादा मेरे को यहाँ पर इटविटी ज़्यादा सुनाई दी। जिस वहाँ पर रुके थे हमारे को कुछ हलचल मेरे को भी सुनाई दी। वहाँ पर कुछ आदमी बोला चले जाओ यहाँ से चले जाओ, हम नहीं जाएंगे। लास्ट वीडियो हमारा ये बनाने फिर हम घर जा रहे और लाके आखिरी पार्ट बता दी दोस्तों। ये मतलब बन गया दोस्तों लाइक बहुत जंगल बहुत खतरनाक है यार। दोस्तों इस जंगल में आया था, ये देखो पेड़ दिख रहा होगा आपको पुराना, ये पेड़ ही वो पुराना पेड़ है जहाँ पर कुछ समय पहले यहाँ पर कुछ एक्टिविटी सुनाई दी थी। जो यहाँ पर कुछ काम करने से आए थे इस साइड में कुछ लोग भाटा ये पत्थर दिख रहे हैं, ये अपने घर के लिए इस्तेमाल करने के लिए आए थे लोग, जो उनको भरने नहीं दिया था पत्थर। तो यही वो पेड़ है जिसपे कुछ आवाजें सुनाई दी थी रात के टाइम में पत्थर भरने थे आए थे दोस्तों। तो ये आपको जगह दिख रही, यहाँ पर अभी भी पत्थर पड़े हुए दोस्तों। ये पत्थर पर लोगों ने कुछ ने भरने नहीं दिया, रात को कुछ लपड़ा हुआ था यहाँ पर चले गए। अभी भी आपको आंखें चले गए दोस्तों। देखो ये आंखें किसकी है, ये कौन? मैं अभी ये जंगल में आपको पूरा वीडियो हम घूम कर बताया, जहाँ पे एक्टिविटी थी वहाँ पर हम दिखाए। और जो लास्ट बात है मेरी ये रेडी निकलनी, अब मैं शायद घर जा रहा हूँ। अब रात को नहीं रुकने वाला हूँ क्योंकि डर बहुत लग रहा है मेरे को भी। अभी कम से कम 12-1 बज गई रात की। मैं भी 1 बज गई टाइम 1 बजे और बहुत टाइम हो गया मुझे। अब घर जा रहा हूँ दोस्तों। अब मैं लास्ट ये बॉर्डर आपको दिख रही होगी। अभी इसको मैं जैसे लगा के फिर मैं आगे के रास्ता में जाऊंगा, निकल रहा हूँ। यहाँ पर कुछ वो सुनी थी इस तरफ वो सुनी थी। ओ यार माय गॉड, पुराना दोस्तों पुराना रास्ता बना हुआ यार। ये पुराना रास्ता दोस्तों यार है दोस्तों यार। ये क्या पुराना रास्ता बना हुआ दोस्तों, कुछ भी हो सकता है यार, इसमें हम नहीं जानते। पुराना रास्ता बना हुआ दोस्तों, इसमें कुछ हमारे को गड़बड़ सुनाई दी। हम यहाँ तक वीडियो बना रहे हैं, देख लो पूरी देखो खाली जगह यार, देख सकते यार। यहाँ पर खतरा हो सकता है, पुराना रास्ता है दोस्तों। दोस्तों यार मेरे को काफ़ी समय से यहाँ पर कुछ आवाज़ सुनाई दे रही, पर मेरे को कुछ मिला नहीं इस जंगल में। अभी मैं रात को गया पर कुछ मेरे को कुछ भी इस जगह मेरे को सुनाई नहीं दिया दोस्तों। अब मैं नेक्स्ट वीडियो आपको यहाँ से निकल के मैं आगे तक जहाँ पर मेरी बाइक पड़ी है वहाँ पर, यहाँ से 1 किलोमीटर दूर मेरी बाइक पड़ी हुई जंगल में। अभी मेरी बाइक भी सोच यार, क्योंकि कोई बाइक को मेरे ले गया तो उनका पैसा कौन देगा, इसलिए मेरे दोस्तों बाइक जंगल में पड़ी हुई है। मैं भी यहाँ से निकल रहा हूँ और वीडियो बनाते आपको पूरे जंगल दिखाया मैंने, दिन में भी दिखाया। अगले वीडियो आपको पता होगा नीचे पड़ा मेरे यूट्यूब पर, और ये वीडियो भी आपको सुबह तक या 2 दिन के बाद आ जाएगा। 29 तारीख को वीडियो अपने चैनल पे आ जाएगा दोस्तों। तो आप आइए मेरे को वीडियो। अभी किसकी आवाज़ है, किससे आवाज़ है, किससे आवाज़ है दोस्तों यहाँ पर किसकी। मेरे को लगता है इस साइड पर आवाज़ आ रही है, पर इस पर मैं नहीं जा सकता अब रात को यार, मेरे को डर लगता है। मेरे को
रात को जना मेरे पास भी कुछ ऐसी सुविधा नहीं, मेरे हाथ में जो आपको पता होगा, देखो ये हाथ देख सकते हैं मेरा इससे हो गया यार, इसमें ये झाड़ी इलाका में आता था, मैं भी रात को नहीं जा सकता इस इलाके में। तो दोस्तों मैं दिन में आपको ये वीडियो और अगला तीसरा पार्ट आपको लेके आऊँगा इस वीडियो का। जब तक मेरे चैनल पे बने रहे दोस्तों, और सब्सक्राइब और लाइक कर दें, मैं अगला और बाइक तक ये वीडियो बना के लेके चलता हूँ। दोस्तों यार यहाँ पर कुछ छोटा पेड़ बन रहा है, मेरे को अभी दिखाई दिया यहाँ पर, इसलिए मेरे लाइट में पता चला मेरे को एक छोटा पेड़ का बच्चा, किसी छोटे बच्चे का पेड़ बन रहा है शायद ये छोटा पेड़। इसलिए दोस्तों ये देखो आपको पूरे जंगल दिखाता हूँ। इसी जंगल में आप दोस्तों इतनी रात को छोटा बच्चे का पेड़ मिलना बहुत ही मुश्किल या नामुमकिन होता है, पर मेरे को अभी रात को यहाँ पर छोटा बच्चा का पेड़ यहाँ पर दिखने मिला है। चाहे बंदर का भी नहीं हो सकता ऐसे। पूरा जंगल है दोस्तों, एक आप देख सकते हैं पूरा जंगल, देखो पूरा जंगल, ये देखो पूरा जंगल है दोस्तों इसमें, मेरे को ये देखो पूरा जंगल है। मैं आपको पूरा MP और राजस्थान के जंगल में भी रात को घुमा के लाया। अभी मैं पूरा वीडियो बना के लाया आपके बीच में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब सुन दें, अगर 2 बार हुआ दें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना और शेयर कर देना। जय हिंद, जय भारत।